हाँ, तुम रो क्यों रही हो? क्या हुआ? बेटा, मेरे पास वॉशिंग मशीन नहीं है रे। हाथों से कपड़ा धो धोकर हाथ पूरे दुख गए रे। मैं अपनी माँ की आंखों में आंसू नहीं देख सकता रे। अगर तुम भी अपनी माँ से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो। लागे माफियास, कदे जेल कदे बेल, लागे माफियास। चपर गंजू की औलादे, हट जा मेरे रास्ते से, नहीं तो सबका सिर फोड़ दूंगा। लागे माफियास, कदे जेल कदे बेल, लागे माफियास। देख माँ, तेरे लिए वॉशिंग मशीन लेके आया रे। तू तो मेरा सोना बेटा है रे।